हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सीके फूड में आप सबका स्वागत है। मेरी ये जो आज की वीडियो है उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होने जा रही है जिन लोगों को भूख बहुत कम लगती है। और आप मेरी इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखें। इस अचार को खाकर आपको पहले से बहुत ज़्यादा भूख लगेगी और आपको मेरा अचार ज़रूर पसंद आएगा। 500 ग्राम नींबू 2, सौंफ 2 टेबलस्पून, हरी मिर्च 6, अदरक 2 इंच का, मेथी दाना 1 चम्मच, कलौंजी 1 चम्मच, तेल 6 चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी 1 चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 2 चम्मच। अब मैंने एक बाउल में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और इसके अंदर अब मैं ये आंवले डाल के इनको बॉईल करूँगी। मैंने सारे आंवले बाउल में डाल दिए हैं और इनको 10 मिनट के लिए एक प्लेट से ढक दिया है ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। अदरक और हरी मिर्च का हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। इधर हमारे आंवले बॉईल हो रहे हैं और अब मैं इसके अंदर 1 चम्मच नमक डाल दूंगी और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। हमें आंवले का सेवन हर रोज़ करना चाहिए जिससे हमारी पाचन शक्ति मजबूत बनती है और जो हार्ट के पेशेंट हैं उनके लिए तो आंवला अमृत के समान है। देखिए मेरे आंवले अच्छी तरह से गल चुके हैं। अब मैं इनको पानी से निकाल के अलग कर दूंगी। मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। जब हमारा तेल गर्म हो गया है तब हम सबसे पहले इसके अंदर डालेंगे 1 चम्मच मेथी दाना। अब डालेंगे इसके अंदर 1 चम्मच सौंफ। हमें इनको अच्छी तरह से नहीं भूनना। और अब इसके बाद डालेंगे हम हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। एक चम्मच हल्दी, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए मेरे सारे मसाले हैं वो जो मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसके अंदर डालूंगी नमक स्वाद अनुसार। इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इसको बार बार हिलाते रहें ताकि जो हमारा मसाला है वो नीचे ना लगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे ये जो आंवले थे, इसके मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं, वो इसके अंदर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आपने आंवले को ज़्यादा जोर से नहीं मिक्स करना, हल्के हाथों से मिक्स करें ताकि हमारे जो आंवले के पीस हैं वो बिल्कुल साफ बड़े रहें। अब हम इसके अंदर डालेंगे 1 चम्मच कलौंजी और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कलौंजी को हम आंवले के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और अब मैं इसके अंदर ये जो 2 मैंने नींबू लिए थे उसका रस निकाल के वो मैं इसके अंदर डाल दूंगी। आंवले खाने से हमारी
भूख भी ज़्यादा बढ़ती है और हमारी सेहत भी ठीक रहती है। देखिए मेरे आंवले का अचार बनकर तैयार है। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अपने कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।